Twin prime, yeah. You know, very good, hands down. And you remember also, I hope, holidays में आपने holidays homework किया होगा, revise किया होगा, ठीक है? You must be remembering the things. Okay, we'll keep discussing. If you have any doubt, you can keep asking, and I'll be asking also from you. Fine, बच्चे. So, first of all, your chapter is playing with numbers. There are so many things to talk about in this chapter. Okay? Observe it very carefully. Here it is written co-prime numbers. Right? Co-prime numbers are the numbers which have one as a common factor. Do you remember? Raise your hand. Very good. Whenever we have two numbers, we write their factors. When we write their factors, if they have only one as a common factor, कुछ और common नहीं होना चाहिए, then they are called co-prime numbers. It is done in front of you. We have written the factors of 5. They are 1 and 5. Then you have written the factors of 9. They are 1, 3, and 9. That you know. Normal factor. We are not talking about prime factors. Okay. So, when you see these factors, out of these, only one is a common factor between them, 5 and 9. So, we will say the only factor that is common to both 5 and 9 is 1. That's why 5 and 9 are co-prime numbers. Fine. I'll ask you more examples of this. Since you know कि co-prime number कौन से होते हैं, if you want to write it down, if you have forgotten, you can write this sentence कि the only factor that is common to both numbers 5 and 9 is 1, that's why 5 and 9 are co-prime numbers. Okay, can you give me more example? Arjuna section, Arush Garg. You are Arush? Okay, all right. Please come. Give me more example. I can't hear you. Put it on. मैम 11 and 12. 11 and 12. Very good. 11 and 12. They have only one as a common factor. Very good. Next, if I talk about, there are 21 and 22 I have taken. Can you see the factors of 21 as 1, 21, 7, 3? Okay. And 22 के फैक्टर्स कौन से आ रहे हैं? 1, 2, 22 एंड 11. कैन यू रीड द डायग्राम वेरी क्लियरली? अदरवाइज ऑल्सो यू नो 21 कम्स इन द टेबल ऑफ 7 एंड 3. 21 कम्स इन द टेबल ऑफ 7 एंड 3. एंड 1 एंड नंबर इटसेल्फ ऑलवेज आर द फैक्टर्स दैट यू नो. सो इट हैज फोर फैक्टर्स. 1, 3, 21 हैज फोर फैक्टर्स. 1, 3, 7, and 21. You can see here. Similarly, 22 has four factors, 1 and number itself, which is fixed, and otherwise 2 and 11. It has four factors. Stop writing that. It has four factors, it has three factors, but what is common? Only one is common between them, so that's why these two are also co-prime numbers. There are so many examples. Last. Yeah, somebody is speaking something. कुछ पूछना है आपको? I hope co-prime is clear to everybody. We did in holidays, before holidays also. We did many examples. Right, let's move ahead. Then we have.
What are twin primes, beta? What are twin primes? I can see many hands in Arjuna section. Let me ask from Ebel section. Adhya. Ah, please come. Adhya, please tell me what are twin prime, beta? Put on the mic. Are you speaking, beta? Shall I wait for you? किसको बुलाएंगे? आध्या आध्या बेटा अपना माइक हाँ ऑन है, अब बोलो जरा, बोले देखा आपका माइक ऑन है कि नहीं। होल्ड द माइक प्रॉपरली। यहाँ से ना फिट कर ली फिर आगे चला जाए, अगर मैं आगे करती हूँ। ओके बेटा, आधे आर यू टेलिंग मी? आधे आई वांट टू सी योर फेस, प्लीज कम फॉरवर्ड, कम टू योर बेंच, कम टू योर सीट। या यू आर टेलिंग मी बेटा, रेज योर हैंड, आर यू टेलिंग मी? ओके प्लीज स्पीक अगेन। The numbers which have difference of 2. Okay, sit down, Adhya, sit down. Anybody else from Arjuna section? Yes, come forward. That boy, third bench, which boy who is raising his hand, come. Mic on kar lena, beta. What are twin primes? Ma'am, the number which when we plus all the factors of that number, if the number is coming the multiple of that number, ma'am, like 6, if we plus all its factors, ma'am, the number is coming 12, ma'am, and it is double of 6, ma'am, that numbers are called twin prime. Okay, sit down, sit down. The girl who is sitting at your back is also raising her hand. Come forward. Sit down, beta. Yeah, please tell me what are twin primes? Bata rahi hu, beta. Ma'am, when we take two prime numbers and their difference is coming 2, that numbers are called twin primes. Yes, yes. Excellent. Who agree with her? Please raise your hand. Jinko lag raha hai ki usne bilkul theek bola hai. Able section? Yes, yes. Good. Good, beta. Sit down. Sit down. Please write down in twin number, when we talk about twin, we talk about twin numbers. Mein bete aapke paas जो वैल्यूज है उसकी राइट डाउन ट्विन प्राइम, राइट डाउन ट्विन प्राइम, एवरीबॉडी राइट डाउन ट्विन प्राइम्स। इसकी कंडीशन होती है टू प्राइम नंबर्स, टू प्राइम नंबर्स with difference of 2, with difference of 2, unka difference 2 hona bahut zaruri hai, and second thing is they should be prime, condition prime hone chahiye aur difference 2 hona chahiye, this is must, you have to remember these two things. Both should be prime and difference should be 2. For example, please tell me examples. Aurora section, first boy,
Yes, please come. Their difference is, if we talk about 5 minus 3, it is equal to 2 and both are prime. That's why they are twin prime. Twin prime mein unka prime number hona must hai. Please sit down. Very good. 29, 31. Think of bigger numbers also. You are in big class now. Fine. What is 31 minus 29? It is equal to 2. Both are prime. Okay. So, this is the condition for that. Please, you forget it. I know you knew it already. Before holidays also you did. But it skips your mind. Please write it down and remember it. Right? And now write about co-prime also. Because you're writing important points. Co-primes. What is the condition of co-prime? First condition is two numbers, the numbers with one as the common factor. कॉमन फैक्टर. दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कि अभी अभी हमने किया था उससे पहले. We did so many examples. Only one should be the common factor. Same, you can say 3 and 5 also. 3 and 5 में क्या कौन सा कॉमन फैक्टर है? वन है कॉमन फैक्टर. ठीक है. 29 और 31 में अगेन देर इज वन कॉमन फैक्टर. Give me more example. 4 and 7. 4 and 7. Are they co-prime? Who are saying yes? Raise your hand. 4 and 7 are co-prime. Yes, they are co-prime. Yes, hands down. थोड़ा सा सो आपको सोचना पड़ा है ना. You took time in thinking. Why you took time in thinking? Because आपको थोड़ा सा ये doubt हो रहा है कि वो प्राइम नंबर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए. 4 तो इवन नंबर है. डजंट मैटर. को प्राइम में द सेकेंड कंडीशन इज दे नीड नॉट बी प्राइम. दे नीड नॉट बी प्राइम. जरूरी नहीं है कि वो प्राइम हो. प्लीज राइट दिस कंडीशन. इट विल हेल्प यू अ लॉट. वंस यू राइट इट, इट फिक्सेस इन योर माइंड. Because you read it again and again, and you use it in questions also, and you will remember it forever. Please remember. Now, co-prime, twin prime is over. Now I want to ask, the boy who came from with section, Arjuna section came to tell me that ki wo factors nikal ke and then it is multiple of 2. Please come forward. You told me correctly, the yes, statement was correct. But what was that? Kuch number, ek aur kind of number hote hai. Co-prime hue, twin prime hue, odd hue, even hue. There are so many kind of numbers. बट वट काइंड ऑफ दोज नंबर जो आपने मेरे को बताया था कि ऐसा होता है, फैक्टर निकालते हैं उसका फिर 2 times होता है, उसको क्या बोलते हैं? When the number which I told you was perfect number. Perfect number. Ma'am, I knew the definition of twin prime number, but I mistakenly. It's okay. It's okay. These names will confuse you many times. Doesn't matter. But I'm happy कि वो जो statement आपने बताई थी वो बच्चे learn ही नहीं करते हैं. They hardly give, you know, focus on that ki ye bhi kuch hota hai. That is fine. Theek hai? Please remember, jo usi condition batai thi, wo perfect number hote hai, to perfect number bhi hum is chapter mein padhenge. It is related to this chapter only. He told correctly. Okay. So, let's move ahead. So, we were talking about this. I was about to show you this example of twin primes.
Please remember they are primes. Can you see 29 and 31? Arrow is written in front of you. Can you see 41 and 43? Twin primes are primes. 59 and 61. If you want, you can note down these examples. 71 and 73. There are so many examples. One digit number तो quickly it comes in your mind. आप orally बता देते हो. Two digit में थोड़ी सी confusion होती है. आपको थोड़ा सा calculate करके देखना पड़ता है कि देखें इसका difference two है कि नहीं और पता नहीं ये prime है कि नहीं. है ना, थोड़ा सा doubt होता है. तो what do? Factors निकालते हो उसके, फिर आपको पता चलता है कि ये prime है कि नहीं. When you see कि it doesn't come in any table, okay, it is prime. ठीक है, your sixth class काफी table आपको आते भी होंगे. So, this was about co-prime and twin prime. Let us do this assertion reason. You need not note it down. Just read here only and answer me from here on. Okay? Fine. You know these conditions. A, B, C, D cup condition hoti hai. First is assertion. All twin primes are co-prime numbers. Socho, think for a minute, okay? Jaldi se answer nahi dena. Give a thought on that. Think and tell me, because you have learnt it and your answer should be correct now. All twin primes are co-prime, but not all co-prime numbers are twin primes. Think it. Take any example. Agar doubt ho rahe, quickly write down an example and think it. Aurora section. Harbir Singh. Please come. Yes. True. First one. Then it is false. It is false. If it is false, give me any example. Have you thought of any example? How it is false? True or false ke liye koi reason bhi hona chahiye, hai na? Okay, that second bench with the boy who is raising his hand or on a section. Ma'am, example. Ma'am, we will take firstly. Ma'am, firstly we will take a twin prime. Huh. Ma'am, twin prime we can take 3 and 5. 3 and 5, yes. Ma'am, and co-prime 11 and 12. Co-prime 11 and 12. Okay, it's fine. They are asking all twin primes are co-prime numbers, but all co-primes are not twin primes. This is true or false? This is true. True. Very good. Yes. This is true. You can take any example. You the small example aapne liya. It is fine. You can take any small example and think of it. Agar wo iske liye apply ho raha hai, आगे भी अप्लाई करो. वेरी गुड, सिट डाउन. हरबी सिंह, हैव यू अंडरस्टूड अनदर सेक्शन हाउ इट इज ट्रू? फाइन, इट्स फाइन. नेक्स्ट इज को प्राइम नंबर्स आर सिंपली नंबर्स. सिंपली नंबर्स दे आर सेइंग. व्हाट डू मीन बाय सिंपली नंबर्स? सिंपली नंबर्स मीन्स दे नीड नॉट बी प्राइम. ओके, please understand each and every word. There are simple numbers whose GCD is 1. GCD means GCD or HCF, it is the same. You know, it is written in your NCERT book also. Highest common factor or greatest common divisor are the same. If you don't know, you can write it down. Co-prime numbers are simply numbers whose GCD is 1, but they do not need to be prime numbers. Who are saying true? Raise your hand. Many children. Yes. Yes. Aurora section. Yes. Good. These are two. Both are true. So option will be A. For this, it will be A option. Okay, co-prime or twin prime ki condition it is. Simply done here. Fine. Next is
ओके नेक्स्ट वन इज असर्शन रीजन में देर इज अदर दैट वन जस्ट अ मिनट लेट मी स्पीक आउट मैम यस यस बेटा मैम आई डोंट अंडरस्टैंड असर्शन विच यू एक्सप्लेन नाउ फर्स्ट वन मैम यस जस्ट अ मिनट विल डू इट वंस मोर एंड प्लीज राइट इट डाउन इफ यू वॉन्ट मैम आई एम राइटिंग हाँ प्लीज राइट बिकॉज यू विल बी यूजिंग इट लेटर ऑल्सो जस्ट अ मिनट आई एम गोइंग टू जस्ट क्लियर इट एंड एग्जिट करवाते हैं ओके बेटा यू आर आस्किंग मी अबाउट ट्विन प्राइम्स एंड को प्राइम एसोसिएशन रीजन आई एम रिपीटिंग इट बेटा ऑल ट्विन प्राइम्स आर को प्राइम नंबर्स फर्स्ट थिंक ऑफ द हाफ स्टेटमेंट पूरी स्टेटमेंट इकट्ठी मत पढ़ो ठीक है ट्विन प्राइम के यू डिड सो मेनी एग्जाम्पल्स ओके थिंक ऑफ ओनली दिस यू टेक एनी एग्जाम्पल ट्विन प्राइम के एग्जाम्पल्स आपने लिए यू हुई टोल्ड मी 3 एंड 5 डिफरेंस उनका 2 होता है 11 एंड 13 कैन यू टेक और एग्जाम्पल दो ओनली ट्विन प्राइम के एग्जाम्पल दो यस I'll call the boy who came. Come again, beta. I will ask you. Yes. Arjuna section say. Yes, come forward, beta. Twin prime ke aur example do. 41 and 43 I have written. Yes. Are these all twin prime? Difference 2 hai unka? Difference 2 hai unka? इसकी कंडीशन अप्लाई हो रही है कि उनके डिफरेंस भी 2 है और उनका डिफरेंस भी 2 है और उनको दोनों प्राइम भी हैं कि ट्विन प्राइम की कंडीशन सॉल्व हो रही है ठीक है लेकिन को प्राइम में क्या क्या होता है को प्राइम के एग्जांपल दो 4 एंड 7 3 एंड 5 11 एंड 13 41 एंड 43 आर दे को प्राइम उनका 1 है कॉमन फैक्टर 3 एंड 5 का कॉमन फैक्टर 1 है 11 एंड 13 का कॉमन फैक्टर 1 है 41 एंड 43 का कॉमन फैक्टर 1 है बट दे आर प्राइम ऑल्सो दीज आर प्राइम ऑल्सो एंड नॉट प्राइम ऑल्सो को प्राइम में आप देख रहे हो कि हमारे पास कहीं प्राइम नंबर दोनों आए कहीं कहीं पे नहीं आए कहीं पे आए कैन यू सी बेटा को प्राइम में समटाइम दे आर बोथ आर प्राइम समटाइम दे आर नॉट इसलिए जो सारे के सारे ट्विन वाले थे वो को प्राइम के बीच में आ रहे हैं इज इट क्लियर टू एवरीबडी मैम यस ओके यू टेक एनी एग्जाम्पल ऑफ ट्विन प्राइम वो ऑफकोर्स को प्राइम भी बनेगा ओके बिकॉज को प्राइम में हमने बोला दे नीड नॉट बी प्राइम जरूरी नहीं कि दोनों प्राइम हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते इज इट क्लियर नाउ मैम यस वी सेड हियर कि ऑल ट्विन प्राइम्स आर को प्राइम नंबर्स
डेफिनेटली को ट्वीन प्राइम तो पक्का ही को प्राइम होंगे, बट नॉट ऑल को प्राइम नंबर्स आर ट्वीन प्राइम्स. ये ट्वीन प्राइम है. प्लीज सिट डाउन बेटा, इफ यू वांट टू नोट डाउन द एग्जांपल यू कैन नोट डाउन. दीज आर ट्वीन प्राइम, दीज आर को प्राइम, ये वाले. और अगर ये ट्वीन प्राइम के सारे को प्राइम के अंदर भी आएंगे, बट को प्राइम वाले वी कैन नॉट शिफ्ट इन ट्वीन प्राइम बिकॉज 4 7 वहां से मैच नहीं करेगा. ट्वीन प्राइम में तो कंडीशन है कि प्राइम होने चाहिए दोनों. इज इट फाइन? डाउट इज क्लियर? प्लीज रेज योर हैंड. सो असर्शन इज ट्रू. ओके, वेरी गुड, हैंड्स डाउन. इट इज क्लियर नाउ? सो सेकंड तो रीजन तो ठीक ही था आपका. को प्राइम नंबर्स आर सिंपली प्राइम नंबर्स हुज जीसीडी इज 1 बट दे डू नॉट नीड टू बी प्राइम नंबर्स. ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है. आई एम हैप्पी दैट यू स्टूडेंट आस्क मी द डाउट. लेट्स गो अहेड. नेक्स्ट वन, रीड इट केयरफुली, कंफर्म इट वेदर इट इज ट्रू और फॉल्स. 14 and 21 आर को प्राइम नंबर्स. 14 and 21 आर को प्राइम नंबर्स. 14 के फैक्टर्स लिखो. 14 के फैक्टर्स क्या होंगे? आपको पता है इसके फैक्टर्स 7 2 14 होता है. तो इसके फैक्टर्स में क्या क्या आएगा? 1 2 7 and 14. 21 के फैक्टर्स में क्या क्या आएगा? 1 3 7 and 21. दैट्स इट. आर दे को प्राइम? आर दे को प्राइम 14 एंड 21? लेट मी कॉल फ्रॉम इवन सेक्शन. मयंक सोच के बताना. आर दे को प्राइम ट्रू और फॉल्स? आई कांट हियर यू बेटा. फॉल्स. इट इज फॉल्स. यस, आपको दिख रहा है यहाँ पे कि 1 भी है कॉमन फैक्टर और 1 के अलावा आपका 7 भी दिख रहा है कॉमन फैक्टर. तो हमारी डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली इट इज नॉट मैचिंग. सो इट इज फॉल्स. रीजन, इफ टू नंबर्स शेयर एनी कॉमन प्राइम फैक्टर्स दे आर नॉट को प्राइम. शेयर एनी कॉमन फैक्टर की 7 फैक्टर वो कॉमन है दोनों के बीच में. दे आर शेयरिंग 7 ऑल्सो. दैट्स वाई दे आर नॉट को प्राइम. सो दिस इज ट्रू. ऑप्शन विल बी सी. एनी डाउट इन दिस असम्पशन रीजन? इफ इट इज क्लियर टू यू रेज योर हैंड. ऑल असम्पशन रीजन बेटा यू हैव टू थिंक वेरी केयरफुली. थोड़ा सोचना पड़ता है. इट टेक्स टाइम. प्लीज हैंड्स डाउन. वेरी गुड. लास्ट वन, दिस इज थर्ड एंड लास्ट. द नंबर्स 35 एंड 64 आर को प्राइम. को प्राइम इज ट्रबलिंग यू टूडे. डजेंट मैटर. ठीक है, आज के बाद को प्राइम आपको नेम नहीं सुनेगा. आगे हम एचसीएफ एलसीएम करने वाले हैं. ठीक है, सो द नंबर्स 35 एंड 64 आर को प्राइम. जल्दी से इनके फैक्टर्स के बारे में सोचो. इसमें आता है 7 5 और दिस इज कमिंग 16 4. यू नो इट. आर दे को प्राइम? अरोरा सेक्शन, निमृत ज्योत कौर, अरोरा सेक्शन. बेटी आपका कैमरा ठीक नहीं है. आई कैन सी ओनली द वॉल. है ना, थोड़ा सेटिंग करो. फॉल्स. इट इज फॉल्स. फर्स्ट वन इज फॉल्स. यस, दे आर नॉट को प्राइम. द नंबर्स दिस एंड दिस आर को प्राइम. व्हाट इज कॉमन इन दैट? दिस इज ट्रू और फॉल्स? थिंक इट. इज इट फॉल्स? यस. हाउ?
Anybody else? That last girl of Aurora section. Last girl, who raised her hand? Ma'am, because they are sharing their not sharing their common their only one common factor, that is one, that's why it is co-prime. That is fine. I'm asking, this is true or false? Ma'am, it's false. The numbers are co-prime. You're saying they are co-prime. Here also it is written they are co-prime. तो ट्रू होनी चाहिए या फॉल्स होनी चाहिए? एंड ट्रू ट्रू यस, तो फिर ट्रू स्टेटमेंट होनी चाहिए ना. यस नेक्स्ट इज टू कंसेक्टिव नंबर्स आर ऑलवेज को प्राइम. व्हाट आर कंसेक्टिव नंबर्स? कंसेक्टिव नंबर्स आर नेबरिंग नंबर्स. फॉर एग्जांपल 1 and 2, 2 and 3, 3 and 4, 4 and 5, 11 and 12, नेबरिंग नंबर्स which are just close to each other. Okay, two consecutive numbers are always co-prime. Kya wo co-prime hote hain hamesha ye aise wale numbers? Who are saying yes? Raise your hand. Yes, they are co-prime. This is also true. But option will be B. Both are true, but option will be B. Fine. I hope it is clear to you. Any doubt now? We will do these questions. I think co-prime, twin prime ki module we did in previous time also before holidays. We did that, na? Aapke paas hogi. Please revise that. Okay. Let's move ahead. Next topic is your factor tree. Have you done it in book? Factor tree? Raise your hand. You know how to do factor tree? Fine. What do you find by factor tree? Fayda kya hai iska? What do you find? This method is used for what? Who is let tell me ki factor tree method mein kya hota hai? Factor tree method. What do you find in this? Evil section, second boy, the second bench, which your boy is ready. Center line. Yes, yes. Come. Anyone? Tell your name first. Yes, yes. Come now. Why are you sitting? Okay. Then that girl can come who is sitting in front of them. Yes. Aajo beta. Quickly. Very good. Yes. Okay. That girl. Okay. Ajo, ajo. What is your good name? What do we do in factor tree method? I can't hear you. Yes, his partner. Now you have to come. I think your voice is not clear. Evil section. Aapke mic mein problem aa rahi hai shayad. You try that other boy who has come. You try once. To write the prime factors. When we want to write prime factors only, we use this method to write the prime factors. Okay, so prime factors mein kya hota hai? Whenever we have to write prime factors of any number, we use factor tree method. But what happens in prime factors? Why not only factors? What happens in prime factors? Kaun batayega? Arjuna section, Jasjot Singh. Yes, come. Yes, beta.
व्हाट डू यू ऑब्जर्व जब आप प्राइम फैक्टर्स लिखते हैं तो क्या ऑब्जर्व करते हो उसमें? व्हाट इज रिकॉग्निशन की ये प्राइम फैक्टर्स ही हैं, नॉर्मल फैक्टर्स नहीं है? कैन यू टेल मी? मैम बिकॉज ये कंसेक्यूटिव नंबर्स नहीं है. ओके ओके, गो सिट देयर, गिव माइक टू यू दैट बॉय हु इज सिटिंग नियर फ्रंट ऑफ इन फ्रंट ऑफ यू, ही इज रेजिंग हिज हैंड. आपकी सीट के आगे जो बॉय बैठा है ना, इज रेजिंग हिज हैंड. लिसन टू हिम नाउ. मैम क्योंकि ये प्राइम है. बिकॉज द नंबर्स आर प्राइम, बिकॉज दीज नंबर्स आर प्राइम, यू नो ऑल द फैक्टर्स आर प्राइम. प्राइम मीन्स कि वन एंड नंबर इटसेल्फ आर नॉट इंक्लूडेड. यही इसकी कंडीशन है. प्लीज सिट डाउन. कि उसमें वन और नंबर इटसेल्फ नहीं आएंगे जो आपने पहले फैक्टर्स लिखे थे, जो पिछले क्वेश्चंस कर रहे थे उसमें आप फैक्टर्स लिख रहे थे, वन भी लिख रहे थे, नंबर इटसेल्फ भी लिख रहे थे और बाकी भी लिख रहे थे उसके फैक्टर्स. बट प्राइम फैक्टर्स में वी थिंक अबाउट, वी राइट ओनली दोज नंबर्स विच आर प्राइम. कैन यू सी हियर 36 का? 36 का फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू थिंक टू नंबर्स जिसका मल्टीप्लीकेशन 36 होता है. ठीक है, ये तो ओवरऑल आपको आ जाता है 18 2 36. ओके, देन यू डी और टू इज इवन नंबर, वी हैव पुट इट सेपरेट. देन 18 इज नॉट प्राइम, इसको फर्दर ब्रेक करते हैं, 9 2 18, देन 2 इज प्राइम, इसको सर्कल कर दिया, 9 इज स्टिल लेफ्ट. जो ब्लू बॉक्सेस हैं वो सारे अभी स्टिल लेफ्ट है, वी हैव टू ब्रेक इट फर्दर. 9 के फैक्टर्स 3 into 3 बोथ आर प्राइम, तो उसको हमने येलो मार्क कर दिया. दीज आर ऑल प्राइम नंबर, दिस इज प्राइम, दिस इज प्राइम, दिस इज प्राइम, दिस इज प्राइम. तो इसकी फैक्टराइजेशन क्या हुई? 2 into 2 into 3 into 3. वेन यू मल्टीप्लाई दम यू विल गेट 36 ऑफकोर्स. फाइन, सिमिलरली 27 में 27 का फैक्टर ट्री आपने बताना है. ठीक है, यू नो इट टर्म्स इन द टेबल ऑफ 3, तो सबसे पहले लिख दो 9 3s are 27, 3 is prime, वी विल सर्कल इट, वी नीड नॉट सी इट नाउ, वी विल लुक एट 9. 9 के फैक्टर्स बनाओ, 3 3s are 9, सो दिस इज ऑल्सो प्राइम, दिस इज ऑल्सो प्राइम. फाइन, तो इसके फैक्टर्स क्या बने? यू नीड नॉट राइट इट, इसको लिखने की दोबारा जरूरत नहीं होती है. तो आपके 3 फैक्टर्स बने 3 into 3 into 3. कैन यू सी वन एंड नंबर इटसेल्फ इज नॉट इंक्लूडेड इन दिस, दैट्स व्हाई दे आर प्राइम फैक्टर्स. एंड ट्री मैथड इज वन ऑफ द मैथड्स टू फाइंड द प्राइम फैक्टर्स. ओके, अभी आप नोट नहीं कर रहे हो, इट इज फाइन, जस्ट अंडरस्टैंड इट. नाउ यू कैन राइट. Start doing in your notebook. This is again a factor tree of 60. You can write the heading factor tree of 60. Please write down this also. This method is used. This method is used to find prime factors. Okay, it can come in your assertion reason. You should know. Another point, which is most important, one and number itself are not included in this. Please note it down and complete the factor tree also. Factor tree काफी बच्चों ने कर लिए, it is fine. I'll ask you just now. Please write down these points also. Hands down, please. I have seen कितने बच्चों ने कर लिया है. I will call the name.
Aurora section, Tejasvi, are you there? Yeah, please tell me, Bete, have you completed it? Yes. Please tell me, what will come in the first box? M2. 2, very good. Next box? M15. 15, very good. Next? M3 and 5. 3 and 5. Have you seen we have circled or we have made the boxes around only prime numbers? ठीक है, 15 का बॉक्स आप इसको हटा सकते हो. आपके स्क्वायर बॉक्सेस सिर्फ प्राइम नंबर्स के अराउंड आ गए एंड यू कैन मेक अ बॉक्स हियर. ठीक है, तो आपके फैक्टर्स क्या हुए, प्राइम फैक्टर्स क्या हुए 60 के, 2 × 2 × 3 × 5. Yes. Don't forget to write this last step. This is most important when you do question. Okay? Because sometimes you mark here, sometimes you don't mark. ये जो boxes बनाते हैं या circle बनाते हैं. तो this your final answer represent कि हाँ आपका answer बिल्कुल ठीक है. तो this is most important to write down. Okay? Yes. Okay. Have you noted these also, these two points? About prime factor T. Let's move ahead now. Okay. I wanted to tell you this is from your NCERT. HCF and LCM. What is the full form of HCF? Who will tell me? Many children know. Yeah. Yes. Good. Good. Everybody knows. Is it highest common factor? Full form? Okay. Can we call it GCD also? Isko highest common. But are you able to say it? क्या आप रीड कर पा रहे हो इसको? ओके ओके, हैंड्स डाउन हैंड्स डाउन. एच सी एफ यू हैव डन इन योर एनसीईआरटी आल्सो. ओके, योर लास्ट एक्सरसाइज ऑफ योर एनसीईआरटी इज लिटिल कंफ्यूजिंग, यू नो देर आर स्टेटमेंट क्वेश्चंस एंड समटाइम यू फॉरगेट कि उसमें एच सी एफ निकालना है या एलसीएम निकालना है. फाइन, you find problem in that. So I want to tell you few points कि कैसे उसको recognize करना है आपने highest common factor को, कि आपको किन किन condition में highest common factor निकालना. ठीक है, please note it down. This I'll tell you later क्योंकि ये थोड़ा सा और detail में है. Please write down. Conditions of HCF. Write down the heading. Conditions of HCF. ठीक है, आपको कब कब HCF निकालना है और कब LCM निकालना है, ये थोड़ी सी कंफ्यूज करता है ये चीज. प्लीज राइट डाउन फ्यू पॉइंट्स. First of all, first point, everybody will note down, okay? To find the greatest number, that will divide the given number. हम साथ साथ example भी करेंगे so that आपको समझ आता जाए. Divide the given number.
to find the greatest number that will divide the given number. इसका मतलब क्या है? If you have done it in NCERT, I will tell you. आपका एग्जाम्पल है बहुत अच्छा एक HCF वाला. एग्जाम्पल, टू टैंकर्स कंटेन 850 लीटर्स ऑफ एंड 680 लीटर्स ऑफ केरोसिन ऑयल रिस्पेक्टिवली. टू कंटेनर्स आर देयर. इफ आई टेल यू एग्जाम्पल, टू कंटेनर्स आर देयर, वन इज 850 लीटर्स एंड अदर इज, दिस इज फ्रॉम योर एनसीईआरटी ओनली, ओके, अदर इज 680 लीटर्स. सपोज दीज टू कंटेनर्स आर देयर, यू हैव टू फाइंड वन मोर कंटेनर यू हैव टू फाइंड, सो दैट, समझ लो इसको पहले, कि इसको हम एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स इसमें ऑयल, सपोज इसमें ऑयल डाल के हमने इनको फिल करना है, वन टाइम, टू टाइम, थ्री टाइम, फोर टाइम, कितनी बार इसको इसमें पोर करें ताकि वो एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम, एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स का मतलब पूरा का पूरा भरा हुआ ये कंटेनर, इसमें जितनी बार हम इसमें डालें तो ये पूरा कंप्लीटली फिल हो जाए. हो सकता है आपको 5 टाइम्स डालना पड़े, हो सकता है आपको 6 टाइम्स डालना पड़े, आई एम जस्ट सपोजिंग, हो सकता है आपको 3 टाइम्स डालना पड़े, बट कंडीशन क्या है कि वो पूरा का पूरा फिल्ड होना चाहिए, फिल्ड कंटेनर होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि कभी आपने हाफ डाल दिया, कभी हाफ से थोड़ा ज्यादा डाल दिया. अजरा सेक्शन, यस, दैट बॉय हु इज रेजिंग हिज हैंड, यू वांट टू आस्क मी समथिंग? यस, का टेक द माइक. मैम आई वांट टू टेल आंसर. यू वांट टू टेल मी द आंसर बिकॉज we are not doing questions. मैम we यस have मैम questions. Okay, tell me. Have you done it in NCERT? मैम यस. Can you tell me what is the answer? यस मैम यस. Tell मैम me. आंसर इज 50 आई थिंक. 50. How did you find? आपने मैम अभी आई अभी निकाला है आपने? मैम यस. Okay. What did you do? कैसे किया मैम आई हैव डन HCF. HCF of 850 and 680? मैम यस. मैम 600 आई थिंक. इट्स ओके, इट्स ओके, यू आर ऑल राइट कि हमें HCF ही निकालना है, यू आर ऑल राइट, बट आंसर इज नॉट करेक्ट. मैम दिस इज, आई डोंट नो दैट दिस इज 680 और 600, आई थिंक इट्स 600. इट्स ओके, इट्स ओके, प्लीज सिट डाउन. आई अप्रिशिएट कि आपने HCF निकाला इसका, वेरी गुड, वेरी, दिस इज फ्रॉम योर एनसीईआरटी ओनली, प्लीज सिट डाउन, प्लीज सिट डाउन. अभी हम इसकी कंडीशंस कर रहे हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको HCF के आ सकते हैं. वी आर टॉकिंग अबाउट कि आपको पहचान कैसे होगी कि हमें किसी क्वेश्चन में HCF निकालना है या फिर LCM निकालना है. ठीक है, HCF के लिए मैं पहचान आपको ये बता रही हूँ कि टू फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर, ग्रेटेस्ट नंबर का मतलब हमने ग्रेटेस्ट एक ऐसा कंटेनर फाइंड आउट करना है कि जो कि इसको इसमें पोर करने से एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स इसमें पोर हो जाए. एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स मीन्स उसको कभी हाफ ना फिल करना पड़े, हमेशा कंप्लीटली फुल कंटेनर इसमें हम इसको फिल करें, 850 जो है कंटेनर, बड़ा वाला कंटेनर. सिमिलरली जब हम इसको 680 में शिफ्ट करेंगे तो हाउ मेनी टाइम्स इसमें शिफ्ट करें ताकि ये कंप्लीटली 680 फिल हो जाए. ओके, तो ये हमारा, हम क्या करें, टू फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर, ग्रेटेस्ट नंबर मतलब ग्रेटेस्ट मेजरमेंट ऑफ दिस कंटेनर वी वॉन्ट टू फाइंड, दैट विल डिवाइड द गिवन नंबर, जो गिवन नंबर है उसको हमने कंप्लीटली डिवाइड करना है. ठीक है, तो हमें 850 और 680 का जब हम HCF निकालेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमें कितनी मेजरमेंट का ये कंटेनर चाहिए. सेकेंड कंडीशन इज, लेट मी टेक द अदर पेज नाउ. ठीक है, सेकेंड कंडीशन आपकी क्या होनी चाहिए, आपको पहचान हो जाएगी क्वेश्चंस में, टू फाइंड HCF वी डिवाइड
गिवन थिंग्स इक्वली अमंग डिवाइड गिवन थिंग्स. जब हम एग्जाम्पल्स करेंगे योर थिंग्स विल बी क्लियर. गिवन थिंग्स इक्वली अमंग टू डिवाइड द गिवन थिंग्स इक्वली अमंग सम पर्सन्स और फ्रेंड्स. ठीक है, कोई भी चीज है मेरे पास, मान लो मेरे पास चॉकलेट्स है. ठीक है, टू टाइप्स ऑफ चॉकलेट्स है. सपोज मेरे पास टू टाइप्स ऑफ चॉकलेट्स है, टू टाइप्स ऑफ चॉकलेट्स. ठीक है, टू टाइप ऑफ चॉकलेट में मेरे पास एक मिल्क चॉकलेट है सपोज कर लो. आपको एग्जाम्पल नहीं नोट करना, सिर्फ स्टेटमेंट लिखनी है ऊपर टॉप वाले. आई एम जस्ट टेलिंग यू हाउ टू यूज इट. मिल्क है और एक दूसरी चॉकलेट है मेरे पास चोको चिप, टू टाइप की. सपोज मेरे पास 80 ये है और मेरे पास 60 ये. अब मेरे को इक्वली डिवाइड करनी है अपने फ्रेंड्स के बीच में, इक्वली डिवाइड करनी है, तो मैं क्या करूंगी? ठीक है, तो मैं क्या इसका एलसीएम, एलसीएफ आई विल टेक 80 और 60 का. आई विल फाइंड द एलसीएम एंड देन आई विल फाइंड आउट सेपरेट सेपरेट. आपको पता ही है इसको निकालते हैं, तो एलसीएम से मेरे को पता चलेगा कि इससे कितने कितने इक्वली मैं अपनी फ्रेंड्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकती हूँ. एलसीएफ यू नो हाउ टू डू, मेथड आपको आता है फाइंड आउट करना. ठीक है, यू जस्ट राइट डाउन द पॉइंट्स, क्योंकि ये चीज आपको यूज करोगे जब आप क्वेश्चंस करोगे, देन यू विल बी यूजिंग इट. ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज थर्ड पॉइंट. अरेंज समथिंग, टू अरेंज समथिंग इनटू रोज so that next time again we will revising this all. Okay, so that each row contains, each row contains equal number of items. Equal number of items. सपोज हमने उनको रोज में शिफ्ट करना है. मेरे पास एक ग्रुप ऑफ चीजें हैं मेरे पास कुछ. सपोज कर लो आपके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ही है, चलो सिक्स क्लास के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, उनको हमने इक्वल रोज में कन्वर्ट करना है, रोज में उनको खड़ा करना है स्टूडेंट्स को ग्राउंड में. ठीक है, तो उनको अरेंज करने के लिए विल बी यूजिंग एलसीएफ मेथड. एक सेक्शन में सपोज 30 स्टूडेंट्स है, दूसरे में 25 है, तीसरे में 35 है, तो सबका हम एलसीएफ निकाल के फाइंड आउट कि एक एक रो में कितने कितने स्टूडेंट्स खड़े हो सकते. ठीक है, राइट डाउन द कंडीशंस. जब हम क्वेश्चंस करेंगे विल बी डिस्कसिंग दिस वंस मोर. ओके, नेक्स्ट टाइम वी विल बी रिकॉलिंग दीज ऑल, क्योंकि अभी हम स्टेटमेंट क्वेश्चंस ऑफ एलसीएफ एंड एलसीएम करेंगे. ठीक है, दीज ऑल पॉइंट्स विल बी रिवाइजिंग वंस मोर. And then we will do more questions. Okay, beta? And few questions we'll do from your module also. Have you got the module of LCM, HCL? Okay, it's okay. Next time you will get it. Then we'll do. And I hope, beta, next time आपकी जो playing with number का जो chapter है इसमें more confusing जो terms थे वो co-prime थी, twin prime थी, which we did today also, and about HCF, LCM word problems. Is it so? इसी में प्रॉब्लम आ रही है आपको, है ना? So we'll be doing these questions next time, okay? चल, see you बच्चे.
स्टूडेंट्स कैन यू हियर मी? अर्जुन बेटा अपना माइक ऑन करो, माइक भी आई एम सॉरी वीडियो ऑन करो. वेरी गुड वेरी गुड. अर्जुन अपना वीडियो ऑन करो बेटा. यादव जी ये अरोरा का हमने वो करना है, कैमरा कंट्रोल करना है इधर से. अच्छा है तो सही, इसके पास है तो सही हमारे पास कैमरा कंट्रोल, बट ये कहाँ से होएगा? नहीं नहीं वो तो स्टॉक है ना, ये हो जाता है. चलिए कोई बात नहीं करते हैं. चलिए सो अर्जुन एबल एंड अरोरा एम आई ऑडिबल टू यू ऑल? यस ओके ऑडिबल एंड विजिबल. ठीक है बेटा तो आज जो है बेटा, अच्छा पहले मुझे ये बताओ एग्जाम्स कैसे हुए थे? नहीं स्टॉप नहीं करना, सर से पूछ रहा हूँ. हाँ जी एग्जाम्स अच्छे हो गए? वेरी गुड वेरी गुड. अच्छा अब मुझे ये बताइए इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट्स आपके एग्जाम में आया था? नहीं आया. ओके क्लास में कर लिया? यस तो इसका मतलब है आप सबको, ऑल ऑफ यू आर वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स एंड ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग द थिंग्स. ठीक है तो आज जो है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट्स किस में आ जाते हैं? फिजिक्स का पार्ट है. ठीक है बायोलॉजी होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स, केमिस्ट्री होती है स्टडी ऑफ केमिकल्स, एंड फिजिक्स इज रेस्ट ऑफ द दिस. इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म दिस कम अंडर फिजिक्स, एंड द फिजिक्स पार्ट विल बी टॉट बाय अवर सर. धीरज सर है बेटा. ठीक है तो ध्यान से समझना है और जो जो चीजें सर लिखने को कहें वो लिखनी है. आर यू रेडी? ठीक है चलिए. ठीक है हम जरा वीडियो वो रिकॉर्डिंग चल रही है. ठीक है जी बेटा सर मैं ना दोबारा लगा. So I have sixth. शाबाश. So बच्चे आज हम लाइट इलेक्ट्रिसिटी पे बात करेंगे, लेकिन एक नियम है. कौन सा? अगर आपको कोई चीज मेरी समझ आ जाए तो आपने राइट हैंड खड़ा करना है, राइट. अगर आपको मान लो कोई चीज नहीं समझ आती तो लेफ्ट हैंड खड़ा करेंगे, लेफ्ट हैंड, जिस हाथ से आप नहीं लिखते लेफ्ट हैंड, ताकि अगर मेरे को पता लग जाए कुछ बच्चों के लेफ्ट हैंड खड़े हैं तो मैं उस चीज को दोबारा बता सकता हूं. इज दैट क्लियर? राइट. और सभी बच्चे अपनी कॉपी पेन के साथ रेडी रहेंगे, और बहुत सी चीजें हमने लिखनी भी है, बीच में बहुत सी समझनी भी है. आर यू ऑल रेडी? ओके सो डियर स्टूडेंट्स लुक हियर. First of all, let me tell you my name. Color कौन से कर दिया सर ने? आपने सुन ले लिया So dear students, do you see what I have shown here? Can anybody tell me what the teacher has shown? Is this side dark or lightened? Please tell me. ये अंधेरे वाली साइड है या डार्क लाइट वाली? ऐसी बोल दिया करो, raise your no need to raise. यहां से बोल दो, speak out. तो ये हमने क्या देखा?
लाइट वाली साइड है या अंधेरे वाली साइड है बेटे? अंधेरे वाली, डार्क। ओके, और यहां पर कौन कौन सी चीजें हैं हमें अच्छी तरह से नहीं दिखाई देती, और ये क्या है? लाइट वाली चीज है, एनलाइटर। राइट, तो इधर हमारा रोशनी है, इधर नहीं रोशनी। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि हमें कोई चीज को देखना है तो हमें क्या क्या चाहिए, सपोज करो ये मेरे पास एसी का रिमोट है तो मैं इसको देखना चाहता हूं, तो मेरे पास क्या क्या चाहिए? एक तो ये रिमोट चाहिए, दूसरा मेरे पास आंख चाहिए देखने के लिए, व्हाट इज द थर्ड थिंग, तीसरी चीज कौन सी है जिस, यस आई गॉट इट, सिक्स्थ में ये कौन सा सेक्शन है? सिक्स्थ, ABEL, एबल, है ना? सो इस क्लास में बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया कि सर तीसरी चीज लाइट चाहिए। लुक, यहाँ सोर्स ऑफ लाइट से लाइट यहां पर गिरेगी, यहां से टकराकर मेरी आईज में आएगी, तभी मेरे को ये रिमोट दिखाई देगा। इज दैट क्लियर? फिर से सुनो, तो हमें कोई भी चीज देखने के लिए तीन चीजें चाहिए होती हैं, राइट? टू सी वी नीड व्हाट? एक तो वो बॉडी जिसको देखना चाहते हैं, एक हमारे पास आई होनी चाहिए, और एक हमारे पास लाइट होनी चाहिए, राइट? अब दिन के वक्त तो ठीक है, ये लाइट हमें सन दे देगा, सूरज से आप मिल जाएगी, पर रात के वक्त भी हमारे पास लाइट होती है। जैसे मेरे इस स्टूडियो में, साउंड प्रूफ स्टूडियो है, यहां पर सनलाइट बिल्कुल नहीं आ रहा, फिर भी मेरा फेस आपको दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि सामने बहुत हाई क्वालिटी की लाइट लगी है जिसका रोशनी मेरे फेस पर पड़ रहा है, राइट? तभी आपको मेरा फेस दिख रहा है। तो जो लाइट है ये हम बनाते कैसे? सन के बिना हमें रात के वक्त जो आर्टिफिशियल लाइट बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं, उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो हमने यहाँ देखा, हमें लाइट चाहिए, इसके बिना हम किसी भी चीज को नहीं देख सकते। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड। तो लाइट हाँ, का भी इसको क्या होगा नेक्स्ट पे मुझे भी एलोमेट मोड हो रहेगा। बोलो बोलो, सो बेटे एक मिनट के लिए रुको, जरा स्लाइड्स हैंग हो गई है, बट क्यों हो गया? एक मिनट के लिए मैं जरा ठीक कर लूँ। तो सभी बच्चे इतनी देर में लिखेंगे, राइट डाउन, राइट डाउन। लर्निंग पॉइंट वन, टू सी सम प्रोडक्ट, स्लाइड दूसरी टू सी सम प्रोडक्ट लिखो, वी रिक्वायर थ्री थिंग्स। नंबर वन प्रोडक्ट, नंबर टू आई, नंबर थ्री लाइट फॉलिंग ऑन दी प्रोडक्ट। फिर से लिखो शबेश, टू सी ए प्रोडक्ट वी नीड थ्री थिंग्स,
शाबाश, राइट डाउन नंबर वन प्रोडक्ट। कुछ बच्चे लिख नहीं रहे हैं बेटे, मैं कंप्लेन करूं तो कर दूंगा, वरना नंबर वन प्रोडक्ट, नंबर टू लाइट, नंबर थ्री आई। तीन चीजें हमें चाहिए होती हैं तभी हम किसी चीज को देख पाते हैं, राइट। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाते हैं। बेटे, हैव यू सीन दिस इन पर्टिकुलर, इन दिस पर्टिकुलर ड्राइंग रूम एवरीथिंग इज विजिबल टू अस, राइट। व्हाई इज इट इज विजिबल, व्हाई विजिबल बेटे? बिकॉज ऑफ लाइट, लाइट फॉलिंग ऑन डिफरेंट मटेरियल्स, डिफरेंट मटेरियल। फॉर एग्जाम्पल, यहां पर कोई पर्सन खड़ा और ये सोर्स ऑफ लाइट है, सोर्स ऑफ लाइट से रे ऑफ लाइट गिरेगा, रोशनी की किरण आएगी और इस केबल से टकराकर उसकी आईज में जाएगी, तभी इस पर्टिकुलर इंसान को यह टेबल दिखाई देगा। इसीलिए टीचर ने बोला कि अगर आपको टेबल देखना है तो क्या चाहिए, तीन चीजें चाहिए, एक तो इस इंसान की आई और एक ये टेबल चाहिए यानी कि प्रोडक्ट, और दूसरा तीसरी चीज क्या चाहिए, लाइट चाहिए। तभी हमने क्या लिखा, टू सी ए प्रोडक्ट वी नीड थ्री थिंग्स, प्रोडक्ट आई लाइट। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है, हैव यू अंडरस्टूड इट? इफ यस तो राइट हैंड, अगर समझ आ गया तो राइट हैंड, नहीं समझ आ गया तो लेफ्ट हैंड। शाबाश, डाउन डाउन डाउन। अब हम चलते हैं बच्चे आगे। सो इन द नेक्स्ट स्लाइड, सेम रूम बट नॉट विजिबल टू अस, वही कमरा है बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा हमें। कैन यू टेल मी व्हाई, ये हमें क्यों नहीं दिखाई दे रहा? अब इसमें रखे हुए सोफा टेबल सब कुछ क्यों नहीं दिखाई दे रहा? एनीबॉडी? यस, स्पीक आउट स्पीक आउट, प्लीज कम टू द माइक। ये बच्चा है ना अनुप्रीत कौर, अनुप्रीत कौर अर्जुना में। हाँ बेटे, व्हाई कांट वी सी? शाबाश, इस रूम में हमें कुछ क्यों नहीं दिखाई दे रहा, सेम रूम है। स्पीक आउट बेटे, आई एम, प्लीज स्विच ऑन योर स्पीकर फर्स्ट एंड स्पीक। सर, बिकॉज लाइट इज ऑफ। शाबाश, बिकॉज लाइट इज नॉट प्रेजेंट, ऑफ। जब लाइट ही नहीं है, देखो आई भी है, मटेरियल भी है रूम के अंदर यानी प्रोडक्ट भी है, लेकिन लाइट नहीं है, इसलिए लाइट का होना बहुत जरूरी है तभी हम कोई चीज देख सकते हैं। ओके, लेट्स मूव फर्दर। अब ये देखो, हमारे पास लाइट मिलती कैसे है, लाइट के सोर्सेस क्या क्या है, कोई बच्चा बताएगा? टीचर ने ये क्या दिखा रखा है? शाबाश, एनीबॉडी? हाँ, स्पीक आउट, यहीं से बोलो, जोर से बोलो, बैठे बैठे बोल दो, मेरे को आ जाएगी। नहीं सुनता, शायद स्पीकर पे आकर बोलना पड़ेगा। आ जाओ आ जाओ, कम टू द स्पीकर। हाँ बेटे, अर्जुना में एक बच्चा आने लगा था स्पीकर के पास। यस, व्हाट इज इट? सर, सन वेरी नाइस। सो सन सन,
सन इज द बिगेस्ट सोर्स ऑफ लाइट एंड एनर्जी, शाबाश। और इसको क्या नाम होता है? पूरा नाम बताना। कुछ कुछ बच्चे इसको बल्ब बोलते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम है इनकैंडिसेंट इलेक्ट्रिक इनकैंडिसेंट बल्ब बल्ब। ठीक है, और ये तो आपको स्टार्स दिखाई रखे, और दिस इज योर फ्लेम, आग की लपटे। तो यानी मैंने यहां पर आपको ब्रॉडली ये बताया कि रोशनी जो है, लाइट जो है, वो हमें कई तरह के सोर्सेस से मिलती है। राइट, अब देखते हैं, अगली फोटो दिखाऊंगा और उसके ऊपर मिनी क्वेश्चन होएगा, देखते हैं कौन सा बच्चा जवाब देता है। ठीक है, मैं एक चीज नोट कर रहा हूं, जो एबल है वो जवाब दे रहे हैं, अर्जुना वाले बच्चे भी जवाब दे रहे हैं, एक ये तीसरा ग्रुप है जो अरोरा, उसमें नहीं जवाब दे पा रहे। देख, मैं आई वॉन्ट द स्टूडेंट्स एक्टिव इन दिस ग्रुप ऑल्सो। राइट, लेट्स सी फर्दर नेक्स्ट फोटो। हमारा ये चैप्टर है जिसको हम पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट्स। शाबाश, यहां पर मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनना, पहले मैं आपको बताऊंगा फिर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, ध्यान से सुनना। शाबाश बेटे, जब भी हमें लाइट चाहिए होती है, लाइट फ्रॉम आर्टिफिशियल सोर्स, आर्टिफिशियल सोर्स, आर्टिफिशियल का मतलब मैन मेड, मैन मेड, जितने भी मैन मेड सोर्स ऑफ लाइट हैं, अगर हम उनसे लाइट चाहते हैं तो पहले उनको बिजली देनी पड़ती है, इलेक्ट्रिक करंट। लाइट फ्रॉम द मैन मेड सोर्स इज पॉसिबल टू ऑप्टेन, इज पॉसिबल टू ऑप्टेन कैसे बेटे? बाय इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक करंट। बिना बिजली के हम लाइट नहीं ऑब्टेन करते। कभी कभी हम बोलते नहीं है घर में, जब लाइट चले जाती है तो हम क्या कहते हैं, कभी तो हम बोल देते हैं लाइट गई, कभी हम बोलते हैं बिजली गई, तो हमने दोनों चीजों को एक ही बना दिया। तो रियलिटी में क्या है, सभी बच्चे इधर ध्यान दें, रियलिटी में क्या है, इलेक्ट्रिक करंट हम जब देते हैं सोर्स को, बल्ब को, ट्यूबलाइट को, तब वो बदले में हमें लाइट देती है। राइट, अब सवाल ये पैदा होता है कि सर ये इलेक्ट्रिक करंट होता क्या चीज है, ये व्हाट इज दिस, इसको हम अंडरस्टैंड करते हैं। इसको अंडरस्टैंड करने के लिए ये देखो टीचर इधर क्या लिख रहा है, ये मैं बाद में बताऊंगा क्या है। देखो बेटे, दुनिया में जितनी भी चीजें होती हैं, ऑल थिंग्स, वो किसकी बनी होती हैं, आर मेड अप ऑफ एटम्स, एटम्स की बनी होती है, बहुत सारी एटम्स। ये देखो ये एटम दिखा रखे, एक एटम, दूसरा एटम, थर्ड एटम, ये सारे एटम है, ये अनदर एटम, ये एटम्स है नीचे, ओके, वो भी एटम्स। और एटम के अंदर एक पार्टिकल होता है जिसका नाम होता है बेटे इलेक्ट्रॉन। और भी पार्टिकल होते हैं लेकिन ये खास पार्टिकल है जिससे बिजली मिलती है हमें, इलेक्ट्रिक करंट बनता है। जब ये इलेक्ट्रॉन कहीं ऐसे फ्लो करने लग जाए, तो इलेक्ट्रॉन जब फ्लो करता है, इफ इट फ्लोस, तब जाकर हमें इलेक्ट्रिक करंट मिलता है, वी गेट इलेक्ट्रिक करंट। और इलेक्ट्रिक करंट को आप इलेक्ट्रिसिटी भी कह सकते हो इस क्लास में। तो कोई बच्चा बोलेगा सर इस एटम में वो इलेक्ट्रॉन है कहां पर? ये जो मैंने रेड से कलर में दिखा रखे हैं ना, ये वाले छोटे पार्टिकल, दिस वन, दिस वन, दिस वन, ये इलेक्ट्रॉन है।
इलेक्ट्रॉन। इस पूरे को क्या बोलेंगे? एटम। देखो इस पूरे को क्या बोलेंगे? एटम। लेकिन इस छोटे पार्टिकल को क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रॉन। राइट राइट। तो कौन से पार्टिकल की वजह से बिजली बनती है? एनीबॉडी, विच पार्टिकल मोशन मेक्स इलेक्ट्रिसिटी? शाबाश शाबाश, स्पीक आउट। विच पार्टिकल्स मोशन मेक इलेक्ट्रिक करंट? तो एबल में से कोई भी स्टूडेंट आकर माइक पे बताए। शाबाश शाबाश, डेयरिंग स्टूडेंट्स। हाँ जी हाँ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ बच्चे, डोंट वेस्ट टाइम। माइक पे बोलो। इलेक्ट्रॉन, वेरी गुड। तो वो ये वर्ड आपने याद रखना है, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट की वजह से इलेक्ट्रिक करंट मिलता है, और ये इलेक्ट्रिक करंट ही फिर हमें लाइट देता है। राइट तो सभी बच्चे लिखेंगे सेकंड पॉइंट। शाबाश एवरीबॉडी, शाबाश। राइट डाउन द डायरेक्शनल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। राइट डाउन द डायरेक्शनल, डायरेक्शनल स्पेलिंग देखने हैं तो ऐसे डायरेक्शनल, द डायरेक्शनल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। बेटे राइट डाउन, सेकेंड पॉइंट लिख रहे हैं हम, द डायरेक्शनल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन मेक्स द इलेक्ट्रिक करंट। आई रिपीट, द डायरेक्शनल मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन मेक्स द इलेक्ट्रिक करंट। ओके फुल स्टॉप। उसके बाद लिखो दिस इलेक्ट्रिक करंट कॉमा, दिस इलेक्ट्रिक करंट कॉमा व्हेन इज गिवन टू द इलेक्ट्रिक बल्ब, दिस इलेक्ट्रिक करंट कॉमा व्हेन इज गिवन टू द इलेक्ट्रिक बल्ब कॉमा This electric current when is given to the electric bulb, comma bulb gives us light, bulb gives us light, bulb gives us light. Okay? एक बार रिपीट कर दूं, the directional motion of electron makes the electric current, this electric current when is given to the electric bulb, comma bulb gives us light. अब आपने एक चीज और देखी, टीचर ने यहां पर इंसुलेटर भी लिख रखा है और कंडक्टर भी लिख रखा है। ये क्या होता है? Can anybody distinguish what is conductor, what is insulator? Yes. औरा में से कोई जवाब देगा? लास्ट में एक बच्चा हाथ खड़ा कर रहा है, गर्ल्स में। शाबाश, यस यस, सेकंड लास्ट बेंच गर्ल। हाँ बेटे, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इंसुलेटर एंड कंडक्टर? शाबाश, इंसुलेटर्स आर बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बाय विच इलेक्ट्रिसिटी कैन नॉट पास, इन कंडक्टर्स आर गुड आर गुड इलेक्ट्रिसिटी कैन पास थ्रू कंडक्टर। बिल्कुल सही। तो इस बच्चे ने मेरे को यह बताया कि सर कंडक्टर्स वो होते हैं जिनमें से इलेक्ट्रिक करंट पास हो जाता है, बिजली पास हो जाती है, इंसुलेटर्स में से नहीं पास होती। कोई बच्चा मेरे से एग्जांपल पूछे तो मैं बोलूंगा कॉपर। सर और कोई एग्जांपल है? एल्यूमिनियम। ये सारे कंडक्टर्स होते हैं। और इंसुलेटर की कोई बच्चा मेरे से एग्जांपल पूछे, कांच, ग्लास। और कोई एग्जांपल पूछे तो आई कैन राइट ड्राई वुड, ड्राई वुड। अब एक चीज देखो आप,
टीचर ने इनको इंसुलेटर कैसे लिख दिया, कंडक्टर कैसे लिख दिया? ध्यान से देखो आप दोनों फिगर्स। कंडक्टर्स में कुछ इलेक्ट्रॉन अपने एटम को छोड़कर बाहर आ गए हैं, देखो ये एटम को छोड़ के बाहर आ गए हैं, आ गए कि नहीं? ये सारे के सारे क्या होते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंडक्टर में जरूर होते हैं, और इंसुलेटर में कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने एटम को छोड़कर बाहर नहीं आ सका, एटम के अंदर ही फंसा हुआ है। राइट, देखा आपने? इंसुलेटर में जब हमने इंसुलेटर को माइक्रोस्कोप के अंदर बड़ा करके देखा, जैसे कांच को बहुत बड़ा करके देखे उसके एटम्स को माइक्रोस्कोप में, तो हम क्या देखते हैं? कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने एटम के अंदर अंदर रहते हैं, उसको छोड़ के बाहर नहीं आ पाते। लेकिन मेटल्स में, मेटल्स जो कि कंडक्टर्स होती हैं, उसमें ये इलेक्ट्रॉन अपने एटम को छोड़ के बाहर आ जाते हैं। देखिए, दिस इज आउट, दिस इज फ्री इलेक्ट्रॉन, कुछ नहीं भी आ पाते। देखो ये नहीं आ पाया, जो बाहर आ पाते हैं ना वही करंट के को बनाते हैं, उन्हीं का फ्लो हो पाता है। राइट, तो लिखो सभी बच्चे शाबाश। थर्ड पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट, मतलब इन सर, कंडक्टर, यस एनीबॉडी? एज यू टोल्ड नाउ दैट इंसुलेटर्स होते हैं, उनमें से जो उनका एटम होता है वो बाहर नहीं आता। सर, इन वन पिक्चर इट इज आउट। कहां पर बेटे? इधर तो कहीं आउट नहीं है। ये नहीं, ये तो उसने बताया हुआ है कि मैंने फ्री इलेक्ट्रॉन का सिंबल ये बताया हुआ है, उसने बताया हुआ है कि ये छोटे छोटे जितने भी मैंने दिखाए हैं दोनों फिगर्स में, उनको फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन इधर तो आया है, इधर नहीं है, ये सिर्फ उसने बताया हुआ है फ्री इलेक्ट्रॉन को डॉट से रिप्रेजेंट। ओके, हाँ इसको नहीं मानना भाई। शाबाश, शाबाश, लिखोगे? शाबाश एवरीबॉडी। इन कंडक्टर्स, बेटे लिखो तो सही, नेक्स्ट पॉइंट। इन कंडक्टर्स ब्रैकेट में लिखो लाइक मेटल्स, कुछ बच्चे लिखते नहीं है बेटे, फिर गड़बड़ हो जाएगा। इन कंडक्टर्स इन द ब्रैकेट लाइक मेटल्स, ब्रैकेट क्लोजिस, देयर आर लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, देयर आर लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स। फिर से लिखो, फिर से लिखो, रिपीट करता हूं। इन कंडक्टर्स ब्रैकेट में लाइक मेटल्स, देयर आर लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन, फुल स्टॉप। और नेक्स्ट लिखोगे दीज इलेक्ट फ्री इलेक्ट्रॉन्स, दीज फ्री इलेक्ट्रॉन्स मेक द इलेक्ट्रिक करंट, दीज फ्री इलेक्ट्रॉन्स मेक द इलेक्ट्रिक करंट इफ दे मूव इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन, इफ दे मूव इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन। मैं रिपीट कर रहा हूं, दीज फ्री इलेक्ट्रॉन्स मेक इलेक्ट्रिक करंट इफ दे मूव इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन। तो हमने बहुत कुछ सीखा इस फोटोग्राफ में, अब हम आगे बढ़ने लगे हैं बेटे। देखिए कौन से बच्चे का ब्रेन अच्छा है, टीचर ने यहां पर कंडक्टर की कौन कौन सी एग्जांपल्स लिखी थी? एनीबॉडी? शाबाश, आ जाओ एबल में, हाँ स्पीक आउट, जोर से बोलो कौन सी थी, आ जाओ माइक पे बोलो, कोई बच्चा, कोई भी एक बच्चा। एल्यूमिनियम वेरी एंड नाइस, कॉपर। एल्यूमिनियम एंड कॉपर, दीज आर वेरी गुड कंडक्टर्स। राइट, सो हम अब नेक्स्ट पिक्चर बोलते हैं, ये देखो, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब कौन देता है। वॉट इज एन इलेक्ट्रिक करंट? द फ्लो ऑफ वाटर, द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, द फ्लो ऑफ एयर, द फ्लो ऑफ साउंड। वॉट इज योर ऑप्शन?
ऐसे बोल दो, देखो अगर आपका बी ऑप्शन है तो डबल फिंगर करो, अगर सी ऑप्शन है तो थ्री फिंगर करो, अगर फोर्थ ऑप्शन है तो डी। शाबाश, सभी बच्चों की थ्री थ्री फिंगर, यस दिस इज द करेक्ट ऑप्शन, सी ऑप्शन इज द करेक्ट करेक्ट ऑप्शन फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन। ओके सेकंड क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन्स आर पॉजिटिवली चार्ज, नेगेटिवली चार्ज, न्यूट्रल पार्टिकल्स विद नो चार्ज। इलेक्ट्रॉन के ऊपर कौन सा चार्ज होता है ये मैंने आपको बताया नहीं बस। शाबाश, सभी बच्चे कह रहे हैं नेगेटिव, बिल्कुल सही बिल्कुल सही। तो सभी बच्चे याद रखना, मैं लिख भी देता हूं यहां पर, इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उसको डॉट से लिखते हैं, उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है बेटे। अगर कोई बच्चा पूछे सर वो चार्ज होता कितना है, आप बता सकते हो चार्ज कितना होता है, तो मैं लिख भी देता हूं, आप लोग लिख लो, सारे बच्चे लिख लो, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन उसकी वैल्यू कितनी होती है, 1.6 इंटू 10^-19 क्यूलम, इतना होता है बेटा। सभी बच्चों को लिखना चाहिए कि चार्ज, अगर तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज की पोलैरिटी पूछ ले, पोलैरिटी, तब तो आप बोलोगे सर नेगेटिव होती है वो। अगर आपसे पूछे चार्ज की वैल्यू कितनी होती है तब आप बोलोगे, फिर से लिख लो, 1.6 इंटू 10^-19 क्यूलम, क्यूलम इसका यूनिट होता है जिसमें इसको चार्ज को मापते हैं। ओके लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सर प्लीज टेल क्यूलम स्पेलिंग्स। क्यूलम के स्पेलिंग सी ओ यू एल ओ एम। थैंक यू सर। वी आर मूविंग फर्दर बेटे, देखते हैं आगे कौन बच्चा जवाब देगा। यस थर्ड क्वेश्चन, द डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इन ए कंडक्टर वायर इज फ्रॉम व्हाट टू व्हाट। देखो बेटे, अगर मैंने इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है, अगर मैंने प्लीज सी, अगर मेरे पास एक वायर हो और उस वायर में यहां पर मैंने बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल लगा रखा है और यहां पर नेगेटिव टर्मिनल लगा रखा है, इधर याद रखना छोटे वाला नेगेटिव होता है बड़े वाला पॉजिटिव होता है, और इसको क्या बोलते हैं, ये किसका सिंबल है, बैटरी का जो करंट देती है। अब हम मेरे को बता सकते हो कि जो इलेक्ट्रिक करंट है वो किधर से जाएगा, ए से बी की तरफ जाएगा या बी से ए की तरफ। एनीबॉडी, इलेक्ट्रिक करंट, हाँ एक बच्चा, शाबाश, हाँ बेटे आप आओ, ये बच्चा आ सकता है, इंद्रप्रीत कौर, औरा में इंद्रप्रीत कौर नहीं आ सकता, तेजस्वी आ सकती है बेटे, तेजस्वी नहीं आ पा रहे। अच्छा मयंक बता सकता है बेटे, मयंक एबल में, नहीं बोल पा रहे। ओके अर्जुन में प्रभजोत कौर बता सकती है, प्रभजोत पॉजिटिव नेगेटिव,
हाँ आ जाओ आ जाओ, जिसका नाम मैंने बोल दिया अगर वो बोलना चाहे तो। पॉजिटिव टू नेगेटिव। शाबाश, किसने बताया व्हाट इज योर गुड नेम? तेजस्वी। वेरी नाइस। देखो बेटे, अगर आपसे इलेक्ट्रिक करंट पूछ लेना तो आपने उसको बोलना है पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल, करंट तो इधर को जाएगा, ठीक है? लेकिन अगर आपसे इलेक्ट्रॉन पूछ लेता, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन किधर को फ्लो करेंगे? शाबाश, तो इलेक्ट्रॉन जो फ्लो करेंगे वो करेंगे ऐसे, अपोजिट होते हैं हमेशा। लिख लो सभी बच्चे, लिखो ये पॉइंट। शाबाश, इलेक्ट्रिक करंट ऑलवेज फ्लो फ्रॉम, शाबाश शाबाश एवरीबॉडी, इलेक्ट्रिक करंट ऑलवेज, बेटे लिख नहीं रहे आप। हाँ, इसकी ऑप्शन तो बिल्कुल सही बी है, इलेक्ट्रिक करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल। कुछ बच्चे लिख नहीं रहे बेटे, इलेक्ट्रिक करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल, जहां पर आपने पॉजिटिव टर्मिनल लिखा है ना उसकी ब्रैकेट में ये भी लिख देना, हायर पोटेंशियल। हायर पोटेंशियल एक ही बात होती पोटेंशियल की स्पेलिंग देखो, POTENTIAL, फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल टू नेगेटिव टर्मिनल, फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल टू नेगेटिव टर्मिनल, इन ए वायर, इन ए वायर, ओके। नेगेटिव टर्मिनल को क्या बोलेंगे, ब्रैकेट में क्या लिखोगे नेगेटिव टर्मिनल के? लोअर पोटेंशियल। सभी बच्चे, नेगेटिव टर्मिनल की ब्रैकेट में क्या लिखोगे? लोअर पोटेंशियल। नेक्स्ट पॉइंट लिखो, नेक्स्ट पॉइंट, इलेक्ट्रॉन्स ऑलवेज फ्लो अपोजिट टू द इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रॉन्स ऑलवेज फ्लो अपोजिट टू द इलेक्ट्रिक करंट, जिधर को इलेक्ट्रिक करंट मूव करता है, इलेक्ट्रिक करंट उसके हमेशा अपोजिट मूव करते हैं कौन? इलेक्ट्रॉन्स। और इलेक्ट्रिक करंट जो होता है वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ जाता है, और इलेक्ट्रॉन्स लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की तरफ जाते हैं, चाहे पोटेंशियल वर्ड से लिख दो चाहे टर्मिनल से, ओके। अब हम देखते हैं अगली स्लाइड में हम क्या सीखते हैं, राइट? इसका ऑप्शन बताओ। अच्छा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इंसुलेटर एंड कंडक्टर ऑफ द करंट? ये हम अच्छी तरह से कर चुके हैं, नो नीड नो नीड, ये हम कर चुके हैं। ये देखो क्या है? कोई बच्चा मेरे को बताएगा, टीचर ने यहां पर ये क्या दिखा रखा है, व्हाट इज दिस? ये है, अच्छा बताओ बैटरी है या सेल है? बैटरी है या सेल? बैटरी बैटरी है या सेल है? कुछ बच्चे सेल कह रहे हैं, कुछ बच्चे बैटरी। आ जाओ माइक पे बोलो अगर दम। बैटरी। वेरी गुड। जब एक से ज्यादा सेल हो जाए तब उसको बैटरी बोलते हैं बेटे,
बैटरी बोलेंगे। बैटरी क्या होता है, सभी बच्चे नोट कर लें, बैटरी इज इक्वल टू सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स। सभी बच्चे नोट कर लें, बैटरी इज इक्वल टू सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स। दो भी हो सकते हैं, तीन चार पांच छह, एक से ज्यादा होंगे हमेशा। ओके, तो ये बैटरी लगाया मैंने बेटे, ये मैंने इस बैटरी के टर्मिनल से वायर्स लेकर आ गया। बताओ रेड वायर कहां से लेकर आया हूं, पॉजिटिव टर्मिनल से या नेगेटिव से? रेड वायर को हम यूजुअली पॉजिटिव टर्मिनल से लेते हैं और ब्लैक वायर को हम कहां से लेते हैं, नेगेटिव टर्मिनल से। और ये मैंने डिस्क लगाई है कोई, देखो ऐसे टच करके हाथों से पकड़ के डिस्क लगा लो, राइट। अब यहां पर बीच में मैंने क्या लगा रखा है, बल्ब लगा रखा है, देखो रोशनी आ रही है उसमें से। ये क्या है बेटे, बल्ब, और ये क्या है, लाइट आ रही है उसमें से बाहर। आप मेरे को बता सकते हो कि ये जो डिस्क है, इनमें से किस किस मटेरियल की बनी हुई है होगी ताकि यहां पर लाइट आएगी? यहां पर लाइट आनी चाहिए, आप मेरे को बता सकते हो ये डिस्क किस मटेरियल की होगी? लकड़ी की, सिल्वर की, ब्रास की, प्लास्टिक की, लोहे की, इस इनमें से काफी सारी चीजें हो सकती हैं। शाबाश, माइक पे आकर बताओ करिए हिम्मत। जो बच्चा डेयरिंग, हाँ, एक बच्चा आ रहा है भाई, एक बच्चा आ गया। सर, कॉइन फॉर्म ऑफ सिल्वर, आयरन एंड ग्रेफाइट। ग्रेफाइट, आयरन एंड सर, सिल्वर, आयरन एंड ग्रेफाइट। सिल्वर, आयरन एंड ग्रेफाइट। बैठो ओके, शाबाश, शाबाश शाबाश बैठो। तो इस बच्चे ने देख लिया कि सर ये मेटल है, देखो आपका मेटल है ना, ये भी मेटल है। थोड़ी देर पहले आपने हमें बताया था मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स, आपने दूसरी एग्जांपल्स ली थी, आपने हमें कॉपर और अल्मीनियम बताया था, पर ये भी तो मेटल्स ही हैं, सिल्वर और आयरन, राइट। तो सिल्वर और आयरन में पक्का ग्लो करेगा, यस, और इसमें भी करेगा पक्का ग्लो, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट भी कंडक्टर होता है, उतना अच्छा कंडक्टर नहीं होता जितना मेटल्स होती हैं। जैसे ही ये मटेरियल कंडक्टर का होएगा, कंडक्टर का होएगा, तो ये सर्किट सारी तरफ से पूरा हो जाएगा। ऐसे सर्किट के लिए हम वर्ड यूज करते हैं क्लोज्ड सर्किट, और क्लोज्ड सर्किट के अंदर ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है। क्लोज्ड सर्किट के अंदर ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर सकता है। जैसे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है तो बल्ब लाइट देता है। ओके, ये बैटरी क्या करती है, अपनी केमिकल एनर्जी को कंज्यूम करती है और उसके बदले में हमें इलेक्ट्रिक एनर्जी देती है। लिखो सारे बच्चे लिखो, शाबाश। व्हाट इज ए बैटरी, व्हाट इज ए बैटरी, एवरीबॉडी प्लीज, सभी आंसर लिखेंगे। बैटरी इज ए, लिख नहीं रहे बच्चे, बैटरी इज ए सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ, बैटरी इज ए सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स। बैटरी इज ए सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स, इट कन्वर्ट्स, इट कन्वर्ट्स क्या, केमिकल एनर्जी टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। शाबाश, सभी बच्चे लिखेंगे, इट कन्वर्ट्स केमिकल एनर्जी टू इलेक्ट्रिक एनर्जी। अब मेरे को ये बताओ, ये तीनों आपके सही है बेटे,
इसमें भी बल्ब ग्लो करेगा, इस लोहे में भी करेगा, आयरन में, ग्रेफाइट में भी करेगा, लेकिन व्हाट अबाउट ब्रास? ब्रास में ग्लो करेगा कि नहीं? लकड़ी में नहीं ग्लो करेगा, वुड में, प्लास्टिक अगर बिल्कुल सूखा है प्लास्टिक नहीं करेगा, रबड़ में नहीं करेगा, कॉटन के अंदर नहीं करेगा, लेकिन ब्रास में कौन बच्चा बताएगा? सर आई थिंक सो ब्रास कैन कंप्लीट द सर्किट कौन बच्चा बोला भाई ये? सर आई वेरी नाइस, वेरी नाइस, सर बिकॉज आई हैव लिसनड ब्रास वेरी टाइम सर दिस आई हैव लर्नड दिस नेम फ्रॉम 2-3 इयर्स एगो सर आई एम लिसनिंग दिस सर दैट्स व्हाई आई सेड पहले ब्रास पहले इज अ मेटल फर्स्ट ऑफ ऑल टेल योर नेम सर कीर्तिक जिंदल कीर्तिक जिंदल के लिए सभी बच्चे क्लैप करेंगे, शाबाश, वेरी नाइस, वेरी नाइस। सो बेटे ब्रास भी होता, बैठो बैठो, बिल्कुल सही, ब्रास में भी ग्लो करेगा, लेकिन ब्रास अलॉय है, ये इतना बढ़िया कंडक्टर तो नहीं होता जितना बढ़िया सिल्वर है या कोई मेटल्स है, पर फिर भी ये कंडक्टर है, लिख दो, शाबाश। इसका आंसर ये आएगा, इसकी चार ऑप्शन होंगी, बी सी ई और एच। शॉर्ट में लिखो, शॉर्ट में लिखो सभी बच्चे, सिल्वर ब्रास आयरन ग्रेफाइट आर कंडक्टर्स। सभी बच्चे एक लाइन लिखो, सभी बच्चे एक लाइन लिखो, सिल्वर ब्रास आयरन ग्रेफाइट आर कंडक्टर्स। तो हम आगे चलने लगे हैं बेटे, ये देखो एक सर्किट, कौन बच्चा मेरे को बताएगा मैंने इस सर्किट में ये क्या दिखाया हुआ, व्हाट इज दिस? शाबाश, सभी बच्चों को पता है सेल, ओके ये क्या दिखाया हुआ, तब बात बनेगी, व्हाट इज दिस? इसको दो नाम दिए जा सकते हैं, या सर स्विच और की। वेरी गुड, वेरी गुड। क्या नाम है आपके बच्चे? सर अक्षित गर्ग। अक्षित गर्ग, क्या बात है भाई, अर्जुना में क्लास में बड़े अच्छे अच्छे बच्चे हैं, ये तो मानना पड़ेगा, अर्जुना सबसे आगे निकल रहा है। सो इसको की भी बोलते हैं और इसको स्विच स्विच भी बोलते हैं। अगर इस देखो बेटे, अगर इस ब्लैक वाले को मैं नीचे को दबा दूंगा तो ये सर्किट ओपन हो जाएगा, बल्ब ग्लो होना बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। इसको हम ब्लैक वाले को ऊपर उठा देंगे तो ये कॉपर की स्ट्रिप इधर टच कर जाएगी, सर्किट क्लोज हो जाएगा और बल्ब ग्लो हो। याद रहे, जब सर्किट बीच में टूट जाए, स्विच ऑफ हो, तो उसको बोलते हैं ओपन सर्किट। ओपन सर्किट में करंट कभी फ्लो नहीं करता, लेकिन जो मैंने फोटो में दिखा रखा है, देखो नीचे करके फोटो में जो दिखा रखा है, इसमें बल्ब ग्लो कर रहा है और इसका मतलब मैंने क्लोज्ड सर्किट दिखाया हुआ। एक्सक्यूज मी सर, यस बेटे, जैसे आपने पहले कहा था कि जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसके लिए रेड कलर की वायर और जो नेगेटिव टर्मिनल है उसके लिए ब्लैक कलर की वायर। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, इस बच्चे ने बुक के अंदर भी गलती निकाल दी, वेरी गुड, शाबाश। ये वाली वायर अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को फॉलो करें तो ये वाली वायर ब्लैक होनी चाहिए थी, शुड बी ब्लैक। वाह भाई वाह, ये बच्चा तो बहुत एक्टिव है, एक्सेलेंट। देखो ये वायर ब्लैक दिखानी चाहिए थी बुक वाले को, ओके चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट फोटो देखो क्या लिखा हुआ, एक्सक्यूज मी सर, यस
सर जो आपने पिछली स्क्रीन दिखाई थी उसमें आपने बोला था कि जब हमने ये ब्लैक वाले को दबा के नीचे किया तब सर्किट ओपन होगा सर, लेकिन तब तो सर्किट क्लोज नहीं होगा। नहीं, वो तो जो हमारे घरों में स्विच लगे होते हैं ना बेटे, सॉकेट वाले, सॉकेट के वो नीचे को दबाने से ऑन होते हैं। ये लेबोरेटरी वाली की है के, दोनों में थोड़ा सा फर्क। बहुत अच्छे, शाबाश। ऐसे किसी भी बच्चे के मन में क्वेश्चन आए तो पूरे मन से आके पूछ सकते हैं। पहले बच्चे के क्वेश्चन का जवाब दिया जाएगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। ओके, ये मेरा प्रॉमिस। सो अब आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये मिस्टर गुप्ता है, राइट, और ये बिजली की तारों को नंगे हाथों से टच कर रहे हैं। कह रहे डू नॉट, कह रहे ना टच करो, जब भी टच करना है तो रबड़ के ग्लव्स डालो। तो इनमें से कहां पर ट्रू है ये बात? इनमें से एक बात गलत हो सकती है, बताओ कौन सी? कौन सी बात इसमें गलत है? बताओ बताओ, नहीं फिंगर से बताओ ना। अगर सेकंड बात गलत है तो टू, थर्ड बात गलत है तो थ्री, सी, अगर सी गलत है तो थ्री फिंगर्स। सभी बच्चे हाथ खड़ा करो। अच्छा पहली बात बताओ, फर्स्ट इज करेक्ट और रॉन्ग। यू विल गेट इलेक्ट्रिक्यूटेड का मतलब पता है क्या बेटे? बिजली का करंट लगने से डेथ हो जाना, मौत हो जाए, इलेक्ट्रिक्यूटेड। तो ये सही है, अगर हम नंगे हाथों से बिजली की वायर को टच करेंगे तो मौत भी हो सकती है। रबड़ ग्लव्स इज ए गुड इंसुलेटर टू प्रोटेक्ट अस फ्रॉम इलेक्ट्रिक शॉक्स। यस, रबड़ इंसुलेटर होता है, हमने अभी अभी पढ़ा, ये भी सही है। इलेक्ट्रिसिटी कैन नॉट पास थ्रू रबड़, ये भी ठीक है। लेकिन व्हाट अबाउट सी? यही गलत है। रबड़ इलेक्ट्रिक करंट को कंट्रोल थोड़ी करती है। कंट्रोल करने का मतलब होता है कम या ज्यादा करना। सो दिस ऑप्शन इज रॉन्ग। ओके, ये तो रबड़ तो ये कहती है कि मेरे थ्रू करंट नहीं निकलेगा, बस दैट्स ऑल। रबड़ इज एन इंसुलेटर, सो करंट विल नॉट पास थ्रू दी रबड़ ग्लव्स। इट कैन नॉट कंट्रोल। कंट्रोल का मतलब क्या होता है? रेगुलेटर, कम या ज्यादा करने वाला। ओके, तो रबड़ के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं, राइट? सो सी ऑप्शन इज रॉन्ग। लेट्स मूव फर्दर। ह्यूमंस आर गुड कंडक्टर्स। इंसान का जो शरीर है वो गुड कंडक्टर्स है। इलेक्ट्रिसिटी फ्लोज इजीली थ्रू अवर बॉडीज। व्हाई? बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी मूव्स क्विकली थ्रू वाटर। ह्यूमन बॉडी इज कितने परसेंट वाटर है? 70%। अगर हमारे पास ह्यूमन बॉडी है बेटे, उसमें कितने परसेंट वाटर है? 70% वाटर। और वाटर अगर 100% प्योर ना हो तो उसमें से बिजली गुजर जाती है। ओके, तो वाटर कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, इसलिए इंसान के शरीर के अंदर अगर हम बिजली की तार टच कर देंगे तो करंट उसमें से फ्लो करेगा, राइट? तो कल को आपसे पूछे व्हाई ह्यूमन बॉडी इज ए कंडक्टर, तो आप बता सकते हो, बिकॉज सेवन इट कंसिस्ट ऑफ 70% ऑफ वाटर। लेट्स मूव फर्दर। ये बताओ, शाबाश, कौन बताएगा? व्हाट इज द मेन रीजन दैट मेटल्स कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी वेल? शाबाश, सर नहीं, क्वेश्चन सर बेटे एक्सक्यूज मी सर,
हाँ जी सर ह्यूमन बॉडी में 70% वाटर होता है मैम, तो वो जो करंट होता है तो वो वाटर के पास पहुंचता कैसे है? बैठो बैठो सेल्स जो से पास? बैठो बेटे बेटे जो हमारी स्किन है ना स्किन वो भी तो बॉडी का पार्ट है। अगर स्किन के साथ इलेक्ट्रिक वायर टच होएगी तो स्किन में भी वाटर है बिकॉज स्किन इज आल्सो ए पार्ट ऑफ द बॉडी राइट। तो स्किन के थ्रू पहुंच जाएगा, स्किन से इलेक्ट्रिक वायर टच करेंगे तब। तो शाबाश, फ्रीली मूविंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बच्चे, ये मैं खुद ही बता दिया। ये बताओ सेकंड क्वेश्चन, सर हु कैन टेल सर सर ओके। फर्स्ट क्वेश्चन में बी ऑप्शन सही है और सेकंड क्वेश्चन में गुड कंडक्टर, कॉपर भी अच्छा कंडक्टर है, ह्यूमन बॉडी भी ग्रेफाइट, ऑल दी अबव कह सकते। ठीक है दिस राइट। तो आज का हम लेक्चर बैठो बैठो आज का लेक्चर हम यहां पर ही वाइंड अप करते हैं। सभी बच्चों को समझ आया? अगर आपको दोनों समझ आया तो दोनों हाथ ऐसे करो एक बार, अगर आज का लेक्चर समझ। शाबाश, फिर से मिलते हैं हम अगली बार। थैंक यू।